बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 26 जुलाई को अपने पद से इस्तीफा देने के बाद राजद और कांग्रेस से महागठबंधन एक झटके में तोड़ लिया, जिससे लालू यादव को बहुत बड़ा झटका लगा है। महागठबंधन की सरकार टूटने पर जहां राजनीतिक माहौल में काफी गहमा गहमी हो गई है, वहीं भोजपुरी इंडस्ट्री में भी काफी हो हल्ला देखने को मिल रहा है। बताया जा रहा है कि सरकार टूटने के बाद भोजपुरी में एक गाना बनाया गया है जिसमें लालू यादव की परेशानियों का जिक्र किया गया है, तो वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार को दोबारा से सत्ता मिलने पर उनकी मुस्कुराहट का जिक्र किया गया है। भोजपुरी में बना ये गाना अभी ट्रेंडिंग में है और इस वजह से दर्शक इस गाने को सुन रहे हैं और लाइक भी कर रहे हैं। गौर करने वाली बात तो है कि इस गाने को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया जा रहा है। अब ऐसे में एक गाने को पसंद किया जाना तो स्वाभाविक सी बात। सबसे बड़ी बात तो है कि जैसे ही गठबंधन सरकार टूटी उसके चंद घंटों के बाद ये गाना यूट्यूब पर आ गया, जिसे दर्शक भारी तादाद में पसंद कर रहे हैं। यहाँ हम आपको बता दें कि जब देश में नोटबंदी का माहौल था तो उस वक्त भी भोजपुरी में ऐसे कई गाने बनाए गए थे जिसे दर्शकों ने काफी पसंद किया था। नेक्स्ट 9 न्यूज रूम से राहुल की रिपोर्ट।